दोस्तों बहुत सारे लोग होते हैं जिनको शौक़ होता है कि हम पिंजरे के अंदर तोते को कैद करके और उन्हें रखें शौक़ के लिए। खैर ये वेस्ट बंगाल में ऐसा कुछ भी नियम नहीं है, क्योंकि यहाँ के जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हैं उन लोगों का कहना है कि किसी भी पंछी को आप कैद करके नहीं रख सकते हो, जो हमें रिसेंटली पता चला। और हमने सोचा कि इसके ऊपर एक वीडियोज़ भी बनाई जाए, क्योंकि मैं जब भी शाम के वक्त यहाँ पे आता हूँ तो ढेर सारी जो पैरट्स होते हैं और बहुत सारी चिड़िया होती है जो अपने अपने घर पे शायद लौटती है, तो सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए। और ऐसा है कि यहाँ पे कोई भी पक्षी को आप अगर कैद करके रखते हो पिंजरे के अंदर तो आपके ऊपर कार्रवाई की जाती है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा। तो बहुत अच्छा लगा। खैर बिहार में लोग पालते हैं तोते को, तो कहीं ना कहीं ये सब गलत है। और आपको क्या लगता है कि उसे कैद करना चाहिए या उसे आज़ाद छोड़ देना चाहिए, तो आप अपने राय को कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं हमें।